क्या आप दुनिया के दूसरे बड़े जंगल के बारे में जानते हैं? जानना तो पड़ेगा। अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बाद दुनिया का दूसरा बड़ा जंगल है कॉन्गो रेन फॉरेस्ट, जो कि सेंट्रल अफ्रीका में मौजूद है। अमेज़न रेन फॉरेस्ट की तरह ये भी एक घना जंगल है। इस जंगल में जानवरों की 10,000 से भी ज्यादा स्पीशीज और दरख्तों की 600 से भी ज्यादा स्पीशीज मौजूद हैं। इसे कॉन्गो रेन फॉरेस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि ये अफ्रीका के मुल्क कॉन्गो में मौजूद है, जो 500 मिलियन एकड़ तक फैला हुआ है। रेयर एनिमल्स की बात करें तो इस जंगल में कॉन्गो पी फाउल और इसके अलावा उकापी पाए जाते हैं। एक उकापी एक डियर और ज़ीब्रा के क्रॉस से पैदा होने वाला जानवर है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।